प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चेक करें, ये अडाप्टर की लाइट जो है ना ये ऑन है। ये जैसे ही अडाप्टर हम इसके अंदर प्लग इन करते हैं, बिस्मिल्लाह, ठीक है, ये साथ ही लाइट ऑफ हो गई है। ये प्रॉब्लम आ रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी दोस्तों, अल्लाह के फजल और उसके करम से आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपके खिदमत में हाजिर हूँ। ये HP का लैपटॉप है, कॉम्पैक्ट है, प्रिसारियो CQ57 मॉडल नंबर है इसका। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चेक करें, ये अडाप्टर की लाइट जो है ना ये ऑन है। ये जैसे ही अडाप्टर हम इसके अंदर प्लग इन करते हैं, बिस्मिल्लाह, ठीक है, ये साथ ही लाइट ऑफ हो गई है। ये प्रॉब्लम आ रही है, ये इसका मदरबोर्ड जो है ना वो अंदर शॉर्ट है। तो जैसे ही अडाप्टर प्लग इन होता है तो ये अडाप्टर को जो है ना ऑफ़ कर देता है। तो चलें चेक करते हैं, इसको स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसको ओपन कर लेंगे कंप्लीट। इसका बोर्ड जो है ना वो बाहर निकाल लेंगे, बिस्मिल्लाह। फिर ये कंप्लीट इसके अब स्क्रू वगैरह ओपन कर लेंगे। स्क्रू ओपन करके तो बोर्ड इसका बाहर निकाल लेंगे। इसमें जी ये बोर्ड आ गया सामने हमारे। ये कुछ चीज़ें कार्बन वगैरह आया हुआ है, तो चेक करते हैं इसके अंदर से कौन सी चीज़ जो है ना वो शॉर्ट है। बोर्ड निकाल लेंगे बाहर कंप्लीट। जी बोर्ड बाहर आ गया, ठीक है। अब इसकी ज़रा शाटी चेक कर लेंगे। इसी मुझ तो उतार ही लेंगे इसका पहले, ताकि जी बिस्मिल्लाह। ये प्रॉब्लम निकली है। ये 4406 जो है ना P चैनल है 30 वोल्ट के ऊपर ये लगे हुए थे, ये ख़राब निकले हैं इसके। और दूसरे नंबर के ऊपर ये 3-5 वोल्ट की सप्लाई जो बनी हुई थी इसके ऊपर ये 7410, ठीक है, ये भी P चैनल है 30 वोल्ट के ऊपर ही लगा हुआ है। ये भी चीज़ें ख़राब निकली हैं इसकी, तो ये चेंज की हैं इसकी। तो अभी इसको डिस्प्ले चेक करते हैं अंदर फिट करके। बिस्मिल्लाह, ये अडाप्टर प्लग इन किया इसका, तो ये लाइट ऑन हो गई है इसकी, ठीक है। ये इसका डिस्प्ले भी आ गया, ठीक है। तो ये भी बिल्कुल पैक कर देते हैं इसको। आज के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।